It is a good to talk with the youngsters always. We feel happy to talk because I strongly believe that when we talk with the youngsters, we are talking with the future of India, and that is the most important. And you are going to take it forward, the country, into the different shapes, and you are going to shape yourself, thereby you are shaping the country also. So we strongly believe, and I feel always, if the students are there or anything, I like to come and talk anywhere. That is, I never said no for the universities, but many places to go and talk, because I don't like to go and talk. I am not so interested to go and talk everywhere. इसलिए मैं हर जगह नहीं जाते हैं, फिर भी यूनिवर्सिटी का ही बुलाए तो बिल्कुल जाते हैं. बट ये आज का हम लोग सोचना अभी ये सिंपल मैटर है. ये एक होते हैं बातचीत, डायलॉग. डायलॉग इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन एनी ह्यूमन सोसाइटी. सो डायलॉग कभी बंद हो जाते हैं, नेक्स्ट युद्ध शुरू हो जाते हैं. सो डायलॉग कैसे होते हैं, इवन दैट एम्बेसडर्स एवरीबडी व्हेन दैट completely ban everything, then automatically the war will come. War is a kind of a symbol for the destroying everything. You can't win or lose. That is, hum great banate hai, but wahan to koi win kiya, wo koi, somebody has lost. Aise nahi hote hain. Agar aap ek bomb dalenge, so like a Hiroshima, Nagasaki, and you have killed the thousands and lakhs of the people, and you think that you have won. That can't be. Any human society, killing another person cannot be the win. So when you kill somebody, that itself the idea you have lost. You are not a human being. We are as in a human beings, as a insan hai, nagarik hai. Hum yahan tak pahunch gaye. Abhi bhi dusra kaam de de. Hum kitne bada hai, hamara itne hai. We are so great, we have killed. Killing cannot be the counted for any kind of a human society. To build a kind of a, this is a human society, बताने के killings we must understand very simple. दूसरा ये होते हैं, कभी भी हम लोग डायलॉग का बंद नहीं करना. कितने भी प्रॉब्लम होगा, at the end also we must say, okay, let us meet some other time and discuss this matter. We may be having the different opinions. In democracy, in the society, we must learn to see that opposite side, what is the truth. वो हम देखना हमारा का थोड़ा, we have to develop a kind of a culture of respecting other feelings, culture of respecting other views. ये बहुत important है. Problem क्या है अभी देश के अंदर, हमारा समाज का थोड़ा others का feelings का respect करना थोड़ा हम बंद कर दिया. ये हम मानना पड़ते हैं. हम ये थोड़ा इस पे चर्चा बहुत विस्तृत रूप से हर जगह हम लोग शुरू करना नहीं है तो हमारा का क्या होता है, मैं क्या बताएंगे, ये सब लोग करना पड़ते हैं. अगर आप नहीं करो, मैं आपका ब्रांड करेंगे. ये नहीं चलेगा ये देश का अंदर. इंडिया इज एन यूनिक कंट्री. यू कैनॉट सी द इंडिया लाइक कंट्री कहीं भी इन दुनिया पे. क्यों तो हमारा का कम से कम 500 भाषा बात करने वाला है, एक और दो नहीं है. कई भाषा का है, लैंग्वेजेस का लिपि भी नहीं है. देयर इज नो स्क्रिप्चर इवन नाउ, but they are communicating, they are speaking. And we are not just one culture. Don't think that we are one culture. Hamara bahut diversity hai, alag alag log hai. But greatness is we all feel that we are all one. We are all one. Ek feeling hai, ye great hai. Ye feeling ka hum log bachana padta hai. Main dekho, main kahan se hai, main Karnataka ka hai, kaha Karnataka, idhar kaha. So, इधर मैं आ रहे हैं, आपसे मैं बात कर रहा है. मेरा भाषा हिंदी नहीं है, मैं सीख लिया थोड़ा थोड़ा. मैं बोलना ये मेरा हिंदी है इतने गलत है, फिर भी आप लोग इसका कुछ नहीं, अरे आप हिंदी शुद्ध नहीं बोल रहे, आप बैठो, ऐसे नहीं बोलेंगे. क्या बोल रहा है सुनो. ये दिस इज एन अ ग्रेटनेस ऑफ द एक्चुअल द पीपल हु आर लिसनिंग, नॉट द ग्रेटनेस. मैं अच्छा अभी बोलना शुरू कर रहा है, सीख लिया, ये नहीं है. सुनने वाला ये देश का अंदर कोई आज तक मुझे क्या बात है हिंदी पे, हिंदी का इतने बदनाम करे, हिंदी बंद करो, आपका भाषा पे बात करो, ऐसा एक भी कहीं नहीं बोला. दैट इज द इंडिया. एंड मैं क्या कपड़ा पहनना मेरा मर्जी है, मैं क्या खाना खाना मेरा मर्जी है, मैं कहाँ का है. एक स्कैवेंजर का परिवार है, आपका तो मालूम है स्कैवेंजर का परिवार कैसे होते हैं. यह परिवार से मैं यहाँ तक पहुंचा.
देश के अंदर अपॉर्चुनिटीज भी इट इज देयर. डोंट से दैट नथिंग इज देयर, एवरीथिंग इज क्लोज, नाउ इंडिया इज कंप्लीट. नो प्लीज, ये बात नहीं बोलो. इंडिया इज स्टिल लिविंग. हमारे इंडिया इज नेवर डेड. नोबडी कैन किल द इंडिया, द स्पिरिट ऑफ इंडिया, द सोल ऑफ इंडिया. ये हम लोग मान के आगे जाना कोशिश करना हमेशा. अगर वो नहीं है, हम सोचेगा अभी सारे बंद हो गया, ये सारे ऐसा हो गया. ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होते हैं. इलेक्शंस आते हैं, इलेक्शंस जाते हैं, कोई जीतेंगे कोई नहीं जीतेंगे, ये अलग बात है. इन डेमोक्रेसी इट इज ऑल द प्रोसेस, इट हैपेंस. बट वी द पीपल ऑफ द कंट्री, वी मस्ट रेस्पेक्ट सर्टन थिंग्स. हम यहाँ तक पहुँचा, मेरा बहुत डर लगते है हमेशा क्या है, हम एक कोई जानवर का बचाने के कारण से एक इंसान का मारना यहाँ तक बिल्कुल नहीं पहुँचना. दैट इज ओनली माई रिक्वेस्ट, वी हैव टू बचाने के कोशिश करना. सो हम लोग ट्रीज हैं, वृक्षो रक्षति रक्षितः, हम हमारा कल्चर वो है. एक ट्री का हम लोग बचाने वो हमारा का कितने प्रॉफिट होते हैं, एनवायरमेंट का कितने प्रॉफिट, ये हमारा है, कल्चर पे वो है. अभी हम लोग क्या होते हैं, एक एक लड़ाई, वेदर यू और मी, ये बिल्कुल नहीं होते हैं. वी मस्ट फॉरगेट यू और मी, वी हैव टू कम विद द वी, वी वी द इंडियंस, वी द पीपल ऑफ इंडिया. ये हम लोग आगे लेके जाना. महिला प्रथा है एक बड़ा समस्या है ये देश का अंदर, आपको सबका भी मालूम है. मैं नया चीज आपको कोई नहीं बता रहा है. ये क्या होते हैं, ड्राई लेटरिंस होते हैं, शुष्क शौचालय. इसका अंदर इंसान जाना, साफ करना, लेके वो एक जगह फेंकना, उनको कुछ थोड़ा पैसा मिलता है, एक थोड़ा रोटी मिलते हैं. ये जीवन का एक परंपरा से, पीढ़े से पीढ़े से ये देश का अंदर चल रहा है. मेरे से पहले कई हजार सालों से ये काम नहीं करेंगे बोलने वाला काफी लोग है, मैं नहीं है. कभी भी लोग कहते हैं अरे इतने बड़ा मूवमेंट है, ऐसे किया वैसा किया, बिल्कुल नहीं है ऐसा. मैं कभी सोचे तो मैं ऐसा गलत मैं नहीं कर सकती, मैं नहीं सोचना. मुझे से पहले कई लोगों, हजार साल का पहले, मेनी पीपुल मेनी विमेन, दे सेड आई कैन नॉट क्लीन यूर शिट. बट द प्रॉब्लम इज वी आर सो क्रूयल इन दिस कंट्री, वी नेवर अलाउड हर टू लीव ऑन गो. हम उनका ऐसा जाने के नहीं छोड़ा. ऐसा कोई ऐसा चले जाए तो उनका घर जाके फिर वापस बुला के आज आप बिल्कुल करना पड़ता, नहीं करे तो मैं कैसे जिंदा हो जाएगा, हम बीमारी खत्म ऐसा हो जाएगा, बीमारी पड़ेंगे, आ जाओ साफ करो, नहीं है तो उनका घर. ये हमारा परंपरा है, हमारा इतिहास है. हम थोड़ा क्या गलत होगा इतिहास पे अभी तक वो भी सोचना. हम हमेशा नहीं कहते वी आर सो ग्रेट, सी अवर हेरिटेज, सी अवर कल्चर, सी अवर हिस्ट्री, एवरीथिंग यू सी. आई एम नॉट सेइंग डोंट सी, हम तो बिल्कुल देखना पड़ता है. बट हिस्ट्री पे, इतिहास पे गलती क्या हुआ, इसका एक बार हम लोग पीछे देखना भी सीखना पड़ते हैं. ये देश के अंदर अभी जाति का समस्या होते हैं. अभी जाति का समस्या कोई पूछे तो वो बोलते अभी कहा है, इधर हरियाणा के जाति का विषय बोलते हैं. हमारा पंजाब पे ऐसे तो बिल्कुल नहीं हो सकते, हमारा केरला पे तो सब इतना लिटरेसी रेट है, कैसे हो सकते, ऐसा नहीं बात करना. हमारा का सबका जानकारी है, हमारा गांव है, स्ट्रक्चर है, वो कास्ट से ही निर्माण हुआ. गांव सारे एक नहीं हो सकते. नो विलेज इन दिस कंट्री, होल विलेज 6,34,000 विलेज इन द कंट्री, नॉट ए सिंगल विलेज इज कंस्ट्रक्टेड इन द डेमोक्रेटिक मैनर. इट इज अ कंस्ट्रक्टेड सेपरेट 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 सेपरेट. 70 ईयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस आज भी अगर कोई पूछेंगे हमारा का अरे दिखा वो कहा ये डेमोक्रेटिक सेटअप, आप नहीं दिखा सकते. ये हम सोचना पड़ता है. ये देश का अंदर 3 दिन का पहले भी दिल्ली पे 3 साल का एक बच्चे का कोई रेप किया, 3 साल का, जस्ट 3 years. पटेल नगर वी आर लिविंग जस्ट एडजेसेंट टू दैट, रंजीत नगर और बलजीत नगर, वहां 3 साल का बच्चे का रेप करना एक नागरिक भी ये देश का अंदर अभी है. क्या कैसे, यस्टरडे निर्भया का जजमेंट भी आ गया. सो हाउ द ह्यूमन बीइंग्स कैन जस्ट गो एंड मेक ए रेप, व्हाट आर यू थिंकिंग, क्या सोच रहा है हम लोग, दूसरा इंसान का, उनका इज्जत का ऐसा आप कब्जा करना, कैसे सोचते हैं, ये कैसे एक इंसान हो सकते, इस पे चर्चा नहीं होते हैं. कारण क्या हो सकते,
जस्ट नॉट लाइक ए इंडिविजुअल फाइट, इट इज एन ए वेरी सिस्टमैटिकली डिजाइन. द पैट्रियार्की पितृसत्ता हमारा देश का अंदर इतने स्ट्रांग है, हमारा परिवार ऐसा है. नो फैमिली इज अ वेरी डेमोक्रेटिक सेटअप. फैमिली इटसेल्फ इज एन वेरी क्लियरली हायरार्कियल पैट्रियार्कियल. ये तो हम लोग सोचना पड़ते हैं. प्रॉब्लम क्या है, हम अभी सारे अच्छा है, सारे अच्छा है, हम सब अच्छा है, ये फीलिंग पे चले गया. हम पीछे देखना थोड़ा बंद कर दिया. मेरा अनुरोध क्या है, सफाई कर्मचारी जैसा वल्नरेबल कम्युनिटीज इस देश का अंदर कई चीज, कई समस्या, कई मुद्दे हैं. इस पे यंगस्टर्स, यू मस्ट स्टार्ट लुकिंग इंडिया फ्रॉम योर ओन व्यू. मैं क्या बोल रहे हैं, यहां से इंडिया नहीं देखो, आपका नजर से इंडिया देखना शुरू करो. क्यों है तो आपका नजर अभी गंदा नहीं होगा. हमारा जैसा लोग का नजर ऑलरेडी गंदा हो चुका. क्यों है तो वी आर इन द सिस्टम, वी नेवर क्वेश्चन द सिस्टम. सिस्टम पे क्या होते, गलती होते हैं. हजार साल ये कुछ होए तो इस पे कोई ना कोई गलती हो सकती. इसका ठीक करना सत्ता सिर्फ यंगस्टर का साथी है. मेरा अनुरोध है, आप जस्ट स्टार्ट लुकिंग इंडिया फ्रॉम योर ओन व्यू. दैट शुड बी द डेफिनेटली डेमोक्रेटिक व्यू. यू कैन सी दैट ऐसा ही हो सकते, हम ज्यादा ग्रेट है, ग्रेटनेस से कुछ नहीं होते हैं. हम, मेरा अनुरोध है, हम कभी सोचेंगे, कभी समझेंगे हम लोग, इंडिया पे कोई इंसान दूसरा इंसान का मलमूत्र हाथ से धोने के स्थिति पे ना होना. वो समय आप भी, मैं भी, सब लोग कुछ से बता सकते, वी हैव अचीव्ड समथिंग. एंड देयर आर अ वीमेन, दे हैव टू फील द हैप्पीनेस एवरीवेयर. दे शुड नॉट फील दैट वो एक आना, एक कोई पुरुष है कहीं कमरा का अंदर, एक ही जाएंगे, दूसरा सारे होगा, उनका कुछ डर नहीं लगते हैं. एक विमेन है, एक जगह अकेली होना चाहिए, तो मैं अकेली होना जाना ऐसा दिमाग पे चलते हैं. वो कोई नहीं बोलेंगे, कुछ नहीं करेंगे, बट वी क्रिएटेड दैट काइंड ऑफ एटमॉस्फेयर. हमारा आज का स्थिति क्या है, ये स्थिति बदलने के किसका पास ताकत है. सो वी हैव टू नाउ टेक वेरी क्लियर स्टेप्स टू बी ए रेस्पॉन्सिबल सिटीजन. हम जिम्मेदारी का एक इंसान सिर्फ ने, हम जिम्मेदारी का नागरिक होना चाहिए. डोंट थिंक दैट वी आर ग्रेट. नथिंग इज अ ग्रेट देन द रेस्पॉन्सिबल. वी मस्ट बी मोर रेस्पॉन्सिबल टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ एवरीबडी. थैंक यू.